कर दो। फिर इनेबल करने के बाद उसे और थोड़ा सा ऊपर को करो, फिर नीचे खुलेगी उसे होल्ड पे कर दो और पिक एंड स्कोप को इनेबल कर दो। अरे मैं कर तो रहा हूँ, आपको मैं अकेला थोड़ी ना करूँगा। अरे इसका नहीं हो रहा, अरे इसका, अरे कोई 4 पहिए वाली गाड़ी ढूंढ पाए।